Now, Sri Harivansh, your time is only 5 minutes. Only 5 minutes that you can take. पहले धन्यवाद देना चाहूँगा आपको, लेकिन अपनी एक पीड़ा आपके सामने रखना चाहता हूँ सर. Don't waste time for धन्यवाद. Speak. सर इस पे निवेदन करना चाहता हूँ. हम पीछे बैठे लोगों को कभी कभार बोलने का मौका मिलता है. मैंने आपके डेस्क से पता किया, 8 मिनट का समय मुझे बताया गया. उसमें भी सर हमें बोलने के लिए आपकी मदद चाहिए, संरक्षण चाहिए. कभी कभार हम लोग अपनी बात रखते हैं. In your party fielded another person also, who took nearly 15 minutes. Circle 20. Is it my fault? No, sir. 28 minutes party ko the. No, you should know. Time is reduced. We decides to sit up to 9, so time is reduced. Sir, samay reduced. At that time, no. You are well educated. Sir, main 2-3 minute. Now that you are here, sir, the house decided. No, sir. House decided. No. Sir, you are telling that big party's time is going to be reduced. Sir, and not our time. It is given only 8 minutes. हमें कहा गया था कि बड़ी पार्टी का नहीं होगा, हम सबको समय मिलेगा. This. You are telling that big party's time is going to be reduced. Why did you accept when I said? You could have questioned. See. No. Sit down. You sit down. Sit down. Sit down. Are sit down, Baba. Sit down. Sit down. Let's sit down. I am standing. You can't sit. No, please. No, please. No. This way we cannot work because the suggestion came that we should finish at 8:30. Now, if you are not there, I am not responsible. See, then I said we should finish at 8:30 means at 8 p.m. reply should come. Then from the chair I said, no, reply will be at 9. It is from my side, 1 hour also taken. You could have objected. Your party could have objected. Sit down. At that time you agreed and now you are questioning me. No. No, you, where were you? You should have been here or Raga should have been here. See, no, this, I am telling you, I am ready to sit up to, Tapan Kumar son, I am ready to sit up to 12 in the night. I have no problem. But this way, so when it hits you, you have complained. See, when it hits you, you have complained. You agreed for 9 p.m. because it hits others. Sir, others. Sir. That is not the way. Yeah, that I am doing. No, but remember, see, Ragesh, you want to make better speech. You could have been fielded from your party. Your party fielded another person. He took additional 5 times extra, 5 minutes extra. What can I do? No, nothing goes on record. Sit down. If you want to speak, time should be extended. Now the decision is, up to 9 p.m. At 9 p.m. I will put the question to the house. If you want, you can extend. I have no problem. Extend up to 12, I don't mind. If the house has taken a decision, I have to go by that. Because you probe it or somebody threatens, I cannot do that. And Ragesh, you are a young member, don't talk like this, don't behave like this. You should have told your party leaders to field your name. If your party leaders have done a mistake, you can't blame the chair. Nothing more. Up to 9. At 9 I will put the question, then you decide. At 9 p.m. I will put the question, then you decide. To sit up to 12, I have no problem. Okay, now Harivansh. Deputy Chairman Sir. Deputy, I have just. Having whatever little experience I have for long time as Parliamentary Affairs Minister, that's why, which is why I had said in the Business Advisory Committee that let the House go up to 12 o'clock. Okay. That. I have no problem. But whenever the government wants to curtail the time, again, out of my experience, when I as Parliamentary Affairs Minister, agree. I would recommend, but then the government would not put up any candidates.
So you want to put up your candidates also at the same, yes, I'm coming to that. At the same time, you want to curtail the time. Then what I would like to request that, yes, smaller parties are very important. Each one of should get time. But at the same time, even the bigger parties get sacrificed. Yeah. There are some 80% of our MPs who do not get time even for consecutive 6 sessions. So to accommodate everybody, I agree. Yeah. No. The bigger parties have also their own problem. Yeah. At the most, 5 or 6 people speak. The rest cannot speak. My submission to Honorable Chair would be, at 9 o'clock, we'll take the sense. We can again extend the house. I have no problem. You see, but the point is, when the government makes such a suggestion to curtail the time, You should not agree. Only 3 speaker. 1 speaker is for 10 minutes, 5 minutes. So we already curtail our speakers also. Okay. All right. So, सबको समय मिला है और मिलना चाहिए. With my Trabant Kumar ji, with my long experience in Parliament, I am saying government will always say, let us reduce the time. But you people in the open should not agree. Having agreed, don't question me. That is all what I am saying. Now, yes, Harivansh. Sir, पुनः मैं आभार व्यक्त करते हुए अपनी बात शुरू करता हूँ कि देश में बदलाव की नई इबारत लिखने के लिए बजट सरकार या राजनीति का सबसे कारगर और प्रभावी हथियार है. भारत के लोकसभा में कई दशकों बाद भाजपा को 281 सीटें देकर जनता ने उम्मीद की थी कि आप एक नए युग के सूत्रधार बनेंगे, लेकिन वह अवसर आपने खो दिया. सही हालात देश की स्थिति क्या है, मैं एक सामान्य आदमी की दृष्टि से भारत की अर्थव्यवस्था पर नजर डालता हूं. मैं शुरू में स्पष्ट कर दूं कि समय सीमा के कारण सिर्फ 2-3 चीजों पर मैं अपने को सीमित रखूंगा जो भारतीय अर्थव्यवस्था में, जनजीवन में आज टाइम बम की तरह मौजूद हैं. आज भारत सरकार के खर्चे तकरीबन 18 लाख करोड़ हैं, कमाई तकरीबन 12 लाख करोड़, हर साल केंद्र सरकार 5.6 लाख करोड़ कर्ज अदायगी में लगाती है. केंद्र सरकार के बजट 2015-16 के अनुसार सरकारी व्यय 17.80 लाख करोड़, सरकारी आय 12.2 लाख करोड़ और सरकारी कर्ज 5.6 लाख करोड़. भारत पर आज कुल कर्ज लगभग 70 लाख करोड़ है. इस कर्ज पर हर साल लगभग 4.6 लाख करोड़ हम ब्याज चुकाते हैं, यानी जो टैक्स हम वसूलते हैं उसका 40% सूद की भरपाई में जाता है. इस वित्तीय वर्ष में 5 लाख करोड़ हमें सूद चुकाना है. यह है हमारी आर्थिक स्थिति. इस आर्थिक दुष्चक्र से देश को निकालना आज का सबसे बड़ा राजधर्म था. विकास के लिए कर्ज लेना गलत नहीं है, पर कर्ज के भरोसे व्यवस्था में फिजूल खर्ची या शासक वर्ग का वैभवपूर्ण जीवन भविष्य की पीढ़ियों के प्रति अन्याय है. हमारे गाँव देहात में जो पुरखे परिवार को कर्ज में छोड़कर जाते हैं, उन्हें संतानें कोसती हैं. मैं कहना चाहूँगा, अभी हाल में प्रोफेसर कौशिक बसु, जो भारत सरकार के पूर्व आर्थिक सलाहकार रहे हैं, उनकी पुस्तक आई है, इकोनॉमिस्ट इन द रियल वर्ल्ड, द आर्ट ऑफ पॉलिसी मेकिंग इन इंडिया. पुस्तक के अंतिम अध्याय में वह कहते हैं कि पॉपुलिज्म से अल्पकालिक लोकप्रियता की भुक्चक जाहिर है. राजनेताओं की नज़र अगले सुबह अखबारों की हेडलाइन तक सीमित रहती है या अगले चुनाव तक. मैं कहना चाहता हूँ कि भाजपा के लोग इस बजट को बनाते हुए इसी मानस के शिकार हैं. आज जो देश के आर्थिक हालात हैं, उनमें आपसे अपेक्षा थी कि देश की आमद बढ़ाने के लिए आप ठोस, निर्णायक और साहसी कदम उठाएंगे. वे कदम क्या हो सकते थे, मैं 2-3 चीज़ें बताना चाहूँगा. इस मुल्क में आज करीब 24 करोड़ परिवार हैं, इनमें से सिर्फ 4 करोड़ परिवार ही टैक्स देते हैं. टैक्स देने में सिर्फ 83,000 परिवार ऐसे हैं जिनकी घोषित आमदनी 1 करोड़ से ज़्यादा है. सर, इस माहौल में, इस देश में किसान आत्महत्या कर रहे हैं, लेकिन सुपर रिच का एक वर्ग इस देश में उभर रहा है. भारत सरकार के मौजूदा आर्थिक सलाहकार अरविंद सुब्रमण्यम ने आर्थिक सर्वे के बाद कहा, सबसे संपन्न 1% भारतीयों ने 2012 में कुल आमद का 12.9% अर्जित किया. 98 में ऐसे लोगों की आमद 9% थी, यानी सरकार भी मानती है कि देश में आर्थिक विषमता बढ़ रही है. याद रखिए, यह टाइम बम है. पिछले साल आई क्रेडिट सुसी रिपोर्ट के अनुसार 1% संपन्न भारतीयों के पास भारत की कुल संपदा का 53% हिस्सा है. सबसे संपन्न 10% लोगों के पास कुल संपदा का 76.3% है.
24 फरवरी 2016 को बिजनेस टुडे में एक लेख आया, बजट 2016 शुड एड्रेस द राइजिंग इनइक्वालिटी इन इंडिया। इसके अनुसार भारत के सबसे संपन्न 1% लोगों के पास वर्ष 2000 में कुल संपदा 36.8% था। सबसे संपन्न 10% भारतीयों के पास वर्ष 2000 में कुल संपदा 65.9% था। 2015 में हालात बदल गए हैं। भारत के सबसे अधिक संपन्न 1% के पास भारत की कुल संपदा का 50% है। इस अध्ययन के अनुसार 2000 से 2015 के बीच भारत की कुल संपदा 2.284 ट्रिलियन डॉलर बढ़ी। इसमें से भारत के सबसे संपन्न 1% लोगों के पास 61% हिस्सा गया। सबसे संपन्न 10% भारतीयों के पास कुल 81%। 25 फरवरी 2016 को द ट्रिब्यून में छपा, सर 2 मिनट में मैं अपनी बात खत्म करूंगा, इंडिया थर्ड रिच इन रिच लिस्ट के अनुसार भारत में पिछले वर्ष 97 बिलियनेयर थे, एक साल में 14 और बढ़ गए। महोदय, मैं आपसे बताना चाहता हूं कि इस रिपोर्ट के अनुसार आज भारत में 101 बिलियनेयर्स हैं। जर्मनी, ब्रिटेन और स्विट्जरलैंड से भी अधिक बिलियनेयर्स भारत में। महोदय, देश के लिए या कुछ लोगों के लिए जरूर फख्र की बात हो सकती है, पर गांधी का अंतिम आदमी इस मुल्क में किस हालत में है? मैं जानना चाहता हूं कि वो कौन सा आर्थिक मॉडल और आर्थिक मैकेनिज्म है जिसमें सबसे अमीर की संपदा गुणात्मक गति से बढ़ती है और सबसे कमजोर की जिंदगी में आश्वासन वायदों की रोशनी रिस कर भी नीचे नहीं पहुँचती। यह बजट आर्थिक विषमता के टाइम बम को एड्रेस नहीं करता। अभी भाई भूपेंद्र जी कह रहे थे, अच्छे वक्ता हैं, कि इस साल बारिश नहीं हुई, 13% कम बरसात हुई, लेकिन इस 13% कम बरसात के बाद 1% लोगों की संपदा कैसे पड़ी? सर 2 मिनट में खत्म करता हूं मैं। बहुत पहले हिंदी के एक जाने माने कवि धूमिल ने लिखा था रोटी और संसद में, एक आदमी रोटी बेलता है, एक आदमी रोटी खाता है, दूसरा आदमी भी है जो रोटी बेलता है न रोटी खाता है, वह सिर्फ रोटी से खेलता है। मैं पूछता हूँ, यह तीसरा आदमी कौन है? मेरे देश की संसद मौन है, बजट इस पर मौन है, कुछ बोल नहीं रहा, यह इकोनॉमिक इनइक्वालिटी को बढ़ा रहा है। सर, मैं 2 मिनट और आपसे लेना चाहूंगा अपनी बात खत्म करने के पहले। गांधी को आज लोग गांधी को लोग भूल गए हैं। इस तरह की आर्थिक विषमता बढ़ाने वाली बजट या अर्थ प्रणाली के बारे में गांधी ने 1937 में लिखा था, वह अर्थ प्रणाली जो गरीबों की कीमत पर समर्थ लोगों को धन संग्रह का अवसर देती है वह अशुभ है, वह मौत को आमंत्रित करती है। दूसरी ओर सही अर्थ प्रणाली का अर्थ सामाजिक न्याय काम करता है, वह सबका कल्याण करता है, खास तौर से गांधी के अंतिम आदमी का। okay. अच्छे जीवन के लिए गांधी के मुहावरे में आपका सबसे अमीरों को गरीबों की कीमत पर धन बढ़ाने का अवसर देता है, इसलिए समाज और देश के हित में है। सर, मैं आपकी बात मानता हूं, लेकिन मूल चीजें कहने के लिए 2 मिनट इजाजत देंगे तो मैं बड़ा आभारी होऊंगा आपका। 2 मिनट सर, और सर बैंकों के बारे में, नो प्लीज 2 मिनट में सर मैं खत्म करूंगा। व्हाट कैन आई डू सर, तो मैं बैठ जाता हूं क्योंकि मैं आपकी बात। वन मोर मिनट एंड फिनिश। सर, दुनिया के सबसे मशहूर अर्थशास्त्री जिनकी पुस्तक कैपिटल इन 21st सेंचुरी, थॉमस पिकेटी भी भारत आए थे, जिन्होंने लिखी है, उन्होंने भारत की लिट क्लास के बारे में कहा कि ये लोग इतने कम टैक्स देते हैं, यह देश कैसे चलेगा। इसी तरह सर, देश में सामाजिक विषमता, डिजिटल गैर बराबरी, ये सब कुछ बढ़ रहा है। सर, मैं लास्ट का पैरा कहकर अपनी बात खत्म करता हूं। सर, हम मान लेते हैं कि इन्होंने बजट में कहा कि कई बहुत अच्छी चीजें कर देंगे, पर वह कब लागू हो पाएंगी? जब समाज में शांति भाईचारा का माहौल होगा। सीखना हो तो बिहार से सीखिए, जिस राज्य को लोगों ने राइट ऑफ कर दिया था, बीमारू माना था, 2005 के बाद उसने लगातार प्रगति की, अपनी GDP बढ़ाया नीतीश कुमार के नेतृत्व में, क्योंकि बिहार का टर्नडाउन शांति और सद्भाव के माहौल में हुआ, सबका साथ सबका विकास यथार्थ में उन्होंने उतारा। और सर, अभी ये लोग कैसे काम करना चाहते हैं? रामदास अठावले, अंतिम बात, रामदास अठावले नॉट देयर।